और मुझे जिंदगी बड़ी होनी चाहिए, लंबी नहीं। तुम्हें कैसे पता है कि तुम 40 तक जिंदा रहोगे? यही कि क्या फर्क है 70 साल और 6 महीने में। मौत देख पल है बाबू मुझाए। उन चीजों के लिए वक्त निकालो जिनसे तुम्हें सचमुच खुशी मिलती है। जो दिन, जो घड़ी, जो खुशी, जो भी जिंदगी में मिले उसे बटोर लो। Seize the day, my friend. क्योंकि ना जाने कल ये दिन, ये घड़ी, ये खुशी फिर मिले ना मिले। पहले इस दिन को पूरी तरह जियो, फिर 40 के बारे में सोचना। जब तक जिंदा हूँ तब तक मरा नहीं, जब मर गया साला मैं ही नहीं। तो डर किस बात का? अरे फ्यूचर से इतना डरेगा तो क्या खाक जिएगा।